हाउ यू? हाय संदीप भाई, कैसे हो? So the Mahindra Thar that we have, this one is a petrol automatic and यहाँ पे आप जो देख रहे हो modifications काफ़ी लोग cover कर चुके हैं इसे. We got it done specifically for this road trip. और ये जो है जहाँ पे मैं खड़ा हूँ ऊपर, basically this is not the stock hard top. इसको पूरा सा नया एकदम metal और से replace करा गया. So now it can take up to around 400 kgs. Besides that, overall the car performance has been very good. Power काफ़ी है कार में, but I mean obviously you know BHP more is never enough वाला जो है वो तो रहेगा ही. And we have also heard that the Thar is also going to come in a 170 BHP का version. But ये भी काफ़ी अच्छी है. और जहाँ तक इस पर जो हम use कर रहे हैं components, for example जो सार ऑल्टरनेट टायर्स हैं सी8 के, वो बहुत ही अच्छे काम कर रहे हैं ऑन द रोड एंड ऑफ द रोड. एंड कैस्ट्रोल मैग्नेटिक एसयूवी वी आर यूजिंग इन दिस. बट द बेस्ट पार्ट है इसका वो है ये जो हुड है, जहाँ पे हमने कम्युनिटी बोर्ड बनाया पूरे हुड को. सो अभी तक मैं जो यहाँ से देख सक रहा हूँ अराउंड 100 स्टिकर्स एक यहाँ पे लगे हुए हैं और दूसरी थार पे और 100 स्टिकर्स लगे हुए हैं. कम से कम 200-250 क्लब्स ने अपने स्टिकर्स यहाँ पे लगाए हुए. बहुत ही It's you know very unique kind of a thing, so it's adding to the whole uniqueness of the whole ride. So I feel that the Thar, although it's two door, badi sporty hai, it you know complements the kind of things that we do. And of course, log kehte hain ki five door Thar will be much more comfortable. Of course, it will be, but it will be bigger, it will be heavier, and it will be not that sporty. You know, agar sporty uske upar ja rahe hain, you know your personality as such. So I think this Thar is the perfect successor to the first generation Thar in every sense, both in comfort, because hum abhi around 2,500-3,000 kilometer kar chuke hain aur highway pe kafi comfortable rahi hai, bad roads pe bhi kafi comfortable rahi hai. Abhi tak koi problem nahi aayi car mein, and I hope aise chalte rahe. So let's go, and we have to reach Kanyakumari before we take that big U-turn. So, वापस हमारे को दिल्ली की तरफ ले जाएगा. तो क्या है कि सिंस दिस पैंडमिक है स्टार्टेड, कॉन्टैक्टलेस पेमेंट्स हैव एक्चुअली इंक्रीज एक्सपोनेंशियली. बट आई डिडंट एक्सपेक्ट दिस कि ये रोड साइड मतलब केले की दुकान है, सिर्फ केले मिल रहे हैं यहाँ पे और फ्रेश केले. आई मीन जो अभी ट्रीज आप देख रहे हो वहाँ से लिए हुए हैं केले. और यहाँ पे मतलब ये जो रखा हुआ है इसके थ्रू आप केले खरीद सकते हो. सो मतलब दिस इज़ अमेजिंग, दिस इज़ लाइक ट्रूली डिजिटल इंडिया. सो भाई साहब तो ये कितने का केला? 60 रुपीस, 60 रुपीस 2 दर्जन. मतलब इतने सारे तो हम नहीं खाएंगे. 12 पीस, ओनली दर्जन. यस 12 पीस इज ओनली. सो मनन भाई जी, थोड़ा पेमेंट आप कर दो जरा फ्री चार्ज से, मेरे पास तो कैश नहीं है. सो अभी हम पेमेंट करेंगे इससे. हद हो गई है यार, मतलब है हर जगह चल रहा है, हर जगह एक्चुअली कर मतलब एक्चुअली रोड साइड पर भी है. कितना हुआ? 100. ये हमारे को मिल गए हमारे केले और इसको हम ले जाएंगे अभी अकेले. सो आई एम सॉरी, व्हाई आर यू वेटिंग फॉर सो लॉन्ग? यू शुड हैव टोल्ड मी. हाय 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 हाय. I don't like people to wait like this. You know, I mean, I didn't know. Dino told me that you are waiting here. Otherwise, I would have told you the exact time. You know, we would have been reaching. Yes.
So where are your bikes? Nobody's come on. Yeah, we have our bikes. Oh, where? Okay. Okay, so today's right now is another sunset, and we are almost in Rajahmundry. These gentlemen, they have been waiting for us like for around 4-5 hours, which I really feel bad about, but they wanted to wait, so they were waiting. So to end the day, I would say still 4 hours to Vijayawada. We will say our anthem, you know, a little small anthem. All right. I the biker. We the power. I the biker. We the power. I the biker. We the power. Thank you so much, guys. And also today, Bhaiya Sunny Yadav is today's last day. He will be leaving us in Vijayawada. His fans were there in Vizag. And today, Sunny Chauhan from Delhi, he has joined us Sketch Build Ride. And we also have another Sunny here, which has been, you know, riding with us. He is the ideal rider. And of course, myself, motographer, Shatravedi, Sunilji. And, you know, we have been basically driving and riding together. And how many kilometers done? Approximately 4,000 kilometers. 4,000, something like that. So long way, you know, still to go till Kanyakumari and then back up till Delhi. And next is Chennai and then Hyderabad, Bangalore and so on. So we will ride safe, you as well. Take care. For like giving our note of thanks to bikers in a parking lot. This has to be a first. So I would first call Bhim from Rajahmundry Riders. You know, thank you so much, Bhim. I think you waited for a very long time. So just thank you for that. You know, this shows the passion. So Raj Kiran from Vizag United Bikers. He has also helped us you know, in this meet today. Thank you so much. Thank you so much, Sunny sir. So we have AP Superbikers Club. And yeah. So first time we came to Rajahmundry was in 2006. And I was on the Honda Fireblade. And I think that was the first time ever anyone in India took a 1000cc bike around India. So I did around 12,000 kilometers on that, and there were only two people, and there were no super bikes, no big bikes, obviously, you know, in India at that time. And today you look this big place here, and you know, to stop, and so many, you know, people waiting for us, so many bikers, and it's just, you know, the motorcycling culture in India is growing by leaps and bounds, and that is the whole driving or riding force or whatever you want to call it. And overall, it is a very positive change that I have seen in the last 15 years. And I think it will be exponential now, you know, the growth. So see, they were waiting, they didn't know, you know, where, when we will be coming. Nobody had my number, nobody had anyone's number from the team. They were coordinating from a person who's not even here in the team, Dino, in Hyderabad. So you can imagine the, you know, what is going on. We need to either have a public WhatsApp number, or, you know, put a live location all the time, you know, that will be better, something like that. Yeah. All right, thank you so much, guys. Thank you. Thank you, bro. All right, so this here is the Road Trip United 2021. And after a super interesting ride yesterday from Vizag or Vishakhapatnam to Vijayawada, where I rode this TVS NTorq, first time ever, maine koi scooter chalaya, wo bhi itne considerable lambe distance ke liye. Aaj hum ride karne wale from Vijayawada to Chennai. Again, 400 kilometers approximately hum travel karenge. Kal bhi humne utna hi distance cover kiya hai. So well, let's have a great ride on all these amazing machines, be it the NTorq, the Apache RR310, the Rocket 3, or the H2, or the two beautiful Thars that we have with us. Let's have a great ride and a great day. So aaj hum nikal rahe hain Chennai ke liye, which is another major metropolitan city in India. और ये जो फ्लाईओवर है यहाँ पे आप जो देख रहे हो, ये है एक्चुअली गुंटूर में, विच इज़ अ फ्यू किलोमीटर्स फ्रॉम विजयवाड़ा. अमेजिंग रोड्स अभी तक मतलब जो है फ्रॉम विजयवाड़ा टिल हियर. एंड देखते हैं क्या होता है. जैसे हम चेन्नई की तरफ जाएंगे, काफ़ी गर्मी हो जाएगी और ह्यूमिडिटी, बट रोड ट्रिप यूनाइटेड है तो हर तरीके के वेदर भी लेके चलने साथ में, यूनिटी के साथ. So far the trip has been very good. मैंने काफ़ी थार चलाई है एंड यू नो दिस हैज़ परफॉर्म एक्सीडिंगली वेल. बार बार मैं यही कहूँगा कि ऐसा लग रहा था कि स्पेस की कमी होगी और थोड़ी मुश्किलें आएंगी, बट एक्चुअली इसने कुछ चीज़ें सॉल्व करी हैं. जैसे फॉर एग्जाम्पल ये जो पैनियर है, पैनियर्स की वजह से, सॉरी जो ऑक्सिलरी टैंक्स है उसकी वजह से हमारे पास जो फ्यूल है स्पेशली रॉकेट और H2 के लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब उसमें हेल्प हुई है. 100 ऑक्टेन वो सारा फ्यूल लेते हैं हम लोग.
चलते हैं, देखते हैं चेन्नई में क्या होता है. वी आर एक्सपेक्टिंग अराउंड 200 पीपल, सो लेट्स गो. तो यहाँ पे हम पहली बार आए थे रोड साइड ढाबा पे, ऐसे ढाबा भी नहीं, यहाँ पे मतलब जो है कियोस्क लगा हुआ है वहाँ पे खा रहे हैं. ज़बरदस्त गर्मी भी है और लेकिन भूख इतनी लगी थी कि खाना पड़ा और बहुत अच्छा खाना है. मतलब समटाइम्स यू गेट बेटर फूड एट दीस प्लेसेस देन फाइव स्टार होटल्स बिकॉज द मूवमेंट ऑल्सो मैटर्स, द वे एवरीवन इज गैदर्ड अराउंड एंड यू नो केयर फ्री एंड ऑल दिस काइंड ऑफ थिंग्स. The smells, you know, looking at the kitchen where everything has been is being made, वो अलग ही मज़ा है. बहुत बढ़िया. तो अभी ख़त्म करा है, बहुत ही अच्छा खाना यहाँ पे रोड साइड पे ऐसे छोटे से स्टॉल पे. कोई फाइव स्टार होटल की ज़रूरत नहीं, कुछ भी नहीं. बट यहाँ पे एक जो चेंज मैंने देखा है इंडिया में वो ये है कि हर जगह डिजिटल पेमेंट्स एनेबल्ड है, मतलब यहाँ पर भी है. तो हमने जब पेमेंट करने की बारी आई तो ऑब्वियसली क्रेडिट कार्ड नहीं होता, लेकिन यहाँ पे हर कोई डिजिटल वॉलेट में या यूपीआई पेमेंट्स जो हैं वो ज़रूर एक्सेप्ट करता है. तो ये उन्होंने दे दिया मेरे को क्यूआर कोड और मैं जो हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं वो अभी फ्री चार्ज है. एंड यहाँ पे देखते हैं कि काम करता है कि नहीं. तो हम करेंगे पे. कितना हो गया पे? स्कैन इन क्यूआर कोड. ये है 100. आज हम चला रहे थे महिंद्रा की थार और हमें भी इसके ऊपर खड़े हैं, बड़ा ही मज़ा आ रहा है यार. यहाँ हम अभी विजयवाड़ा से चेन्नई की तरफ जा रहे हैं. ऑलमोस्ट 60-70 किलोमीटर की ड्राइव हमारी होगी. राइड तो नहीं कह सकते क्योंकि हम चला रहे हैं आज की डेट में महिंद्रा थार और मज़ा आ रहा है. हाईवे बहुत अच्छा है और बहुत स्टेबल होकर चल रही है हमारी कार थार. ये चलो. ऑलराइट, सो येस्टरडे आई रोड दिस ब्यूटी द टीवीएस एनटॉर्क. दिस इज रनिंग द कैस्ट्रॉल पावर एंड अल्टीमेट 5W40 फुली सिंथेटिक इंजन ऑयल. एंड कहाँ से मैं शुरुआत करूँ? वेल, एट फर्स्ट मेरे को लग रहा था कि यू नो इतनी बड़ी बाइक चलाने के बाद क्या मैं मज़ा कर पाऊंगा इस एनटॉर्क पे, एक स्कूटर पे जो कि मैंने कभी नहीं चलाया स्पेशली इतने लंबे डिस्टेंस के लिए. बट बॉय ओ बॉय वाज आई सरप्राइज्ड. द परफॉर्मेंस दैट सरप्राइजेज, जो कैस्ट्रॉल पावर अल्टीमेट का टैगलाइन है, क्लियरली आई वॉज ब्लोन अवे. आई वॉज सरप्राइज बिकॉज इट वॉज सो मच फन. एक टाइम के बाद जो है लिटरली मैं एक कंफर्टेबल स्पीड पे होल्ड कर रहा था, आराम से कंफर्टेबली जा रहा था एंड वाइब्रेशंस जो है कुछ ज़्यादा फील नहीं हो रहे थे, जबकि स्कूटर पूरा पीक पे जो है एकदम खुला हुआ था, फुल ब्लोन खुला हुआ था. हीट नहीं हो रहा था, 2-3 डंडों से ज़्यादा जो है हीट वाला काउंटर जो है वो नहीं जा रहा था आगे. एंड ऑल ऑफ दैट थ्रू आउट द डे, गर्मी में हाईवे पे, थोड़ी ख़राब सड़कों पे, सिटी में, ट्रैफिक में, हर जगह चला के जो है ओवरऑल जो एक्सपीरियंस था टीवीएस एनटॉर्क चलाने का मेरा वाज अमेजिंग. एंड डेफिनेटली समथिंग आई थिंक, जो मैंने सोचा नहीं था मैं कभी बोलूँगा ये, बट समथिंग आई लुक फॉरवर्ड टू अगेन. सो दिस वन हियर इज डेफिनेटली गोइंग इन माई बुक्स एंड लव्ड इट. डेफिनेटली वॉन्ट टू डू इट अगेन. गाइस यहाँ पे देखो कितना सुंदर लग रहा है. बकरियाँ यहाँ पे चर रही हैं घास और पीछे हमारी थार और रॉकेट 3. एंड मतलब ये लग नहीं रहा कि दिस इज़ बिसाइड्स अ हाईवे. आई मीन दिस इज़ एब्सोल्युटली ब्यूटीफुल. मैं हमेशा से मानता हूँ कि इंडिया एक्चुअली बहुत ब्यूटीफुल है अगर आप ढूंढना चाहो इसकी ब्यूटी. आई मीन हाईवे है ये, दिस इज़ नॉट इवन कि हम कहीं इधर उधर गए हों, बट लुक एट दिस. सो आज हम अभी चेन्नई पहुंचने वाले हैं एंड इट्स नॉट दैट हॉट. आई वाज एक्सपेक्टिंग कि काफ़ी गर्मी होगी बट ऐसा नहीं है, विच इज़ एक्चुअली गुड फॉर अस. एंड चेन्नई मीट इज़ डे आफ्टर टुमारो. बट अभी हम जाएंगे टोटल वैक्स स्टूडियो इन अन्ना नगर एंड वील बी चेकिंग इन हिल्टन चेन्नई.